नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश वर्मा। आप देख रहे हैं मेडिसिन किंग। तो आज हम बात करेंगे फेंसिडिल डीएक्स कफ सिरप के बारे में। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे हाथ में फेंसिडिल डीएक्स कफ सिरप। आज हम इसके यूजेस के बारे में जानेंगे, इसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं सिरप को लेने से और इसके क्या नुकसान हो सकते हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो के अंत तक बने रहें। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि आने वाली वीडियो का नया अपडेट आपको मिल सके। तो जान लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में और इसका एमआरपी, ये कौन सी कंपनी का प्रोडक्ट है उसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एबड इस प्रोडक्ट को बनाती है और इसके कंटेंट के बारे में नज़र डालें तो इसका कंटेंट है, यहाँ पर देख सकते हैं आप, डेक्सोमिथारफोन 10 mg, क्लोराफेनामिन 2 mg और इसका एमआरपी है 79 रुपीज़ 10 पैसे। तो ये आपको ईजिली किसी भी केमिस्ट शॉप पे मिल जाएगा। तो हम बात कर लेते हैं ये कौन सी खांसी में हमें यूज़ करना है सिरप को और हमें इसको कब लेना है। तो फ्रेंड्स, मैं बता दूं आपको, या आपको ड्राई कफ़ है तो आप उसी कंडीशन में इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। जिन पेशेंट को ड्राई कफ़, सूखी खांसी है तो वही इस पेशेंट को, इस सिरप को यूज़ कर सकते हैं। और जिनको चेस्ट में इन्फेक्शन रहती है, रेशे वाली खांसी होती है, कफ़ आता है खांसी के साथ, तो वे पेशेंट इस सिरप को नहीं यूज़ कर सकते हैं। तो जान लेते हैं इसके और यूज़र्स के बारे में। तो जिन पेशेंट को ड्राई कफ़ होता है, या रुक रुक के खांसी आती है, या गले में खराश होती है, या गले में खांसते खांसते पेन हो जाती है, तो उसके लिए बहुत ही बेस्ट ये सिरप है। और जिन पेशेंट को काली खांसी होती है या नाइट में बहुत खांसी आती है, खांसी रुकने का नाम ही नहीं लेती, तो उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद सिरप है। तो फ्रेंड्स, ये आप एक बार इस सिरप को लेंगे तो आपको एक दिन में ही इसका रिज़ल्ट दिख जाएगा। जिन पेशेंट को सूखी खांसी है वो ही सिरप को लें तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा आपको। तो ये ड्राई कफ़ के लिए बहुत ही बेस्ट प्रोडक्ट हैं। और इसके यूजेस के बारे में जानेंगे तो ये सर्दी को भी ठीक करता है, या आपको बार बार छींकें आती है, या आपकी नाक बहती है, या आपको थोड़ी कफ है, या आपको खांसी के साथ साथ बहुत सर्दी रहती है, या सिर में दर्द रहता है, तो उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद सिरप है। या आपको सिर में दर्द है, या आपको बहुत ज़्यादा कोल्ड है, तो खांसी कोल्ड के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव ये सिरप है। तो इसके यही यूजेस हैं। ये ड्राई कफ़ के लिए सिरप है और इसको कफ़ में ना यूज़ करें। तो ये दोस्तों, वीडियो कैसा लगा आपको? अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें। धन्यवाद।